नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 360। मैं हूँ स्वाति रायना। देश के एक जाने माने बिजनेस घराने के बीच आर पार की जंग छिड़ी हुई है और ये जंग एक पिता और पुत्र के बीच की है। हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों में शुमार किए जाने वाले विजयपत सिंघानिया अपने बेटे गौतम सिंघानिया से बेहद खफा हैं। विजयपत सिंघानिया का कहना है कि उनके बेटे ने उनके साथ दगाबाजी की है, नाइंसाफी की है। अब बात इस हद तक बढ़ चुकी है कि विजयपत अपने बेटे के खिलाफ कोर्ट का दरवाजा भी खटखटा चुके हैं। जी बिजनेस संवाददाता एकता सूरी के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत में विजयपत सिंघानिया ने अपना सारा दर्द बयां किया, सुनिए। मेरे साथ है इस समय डॉक्टर विजयपत सिंघानिया। सर, वेलकम टू जी बिजनेस। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जो भी मैटर कोर्ट में है, इफ यू कैन जस्ट एक्सप्लेन व्हाट इज दिस फ्यूड दैट्स गोइंग ऑन राइट नाउ। वेल, पहली बात तो यह है कि द मैटर इज सब ज्यूडिस, इट्स बीइंग हर्ड। दूसरी बात, आई फील वेरी अनकंफर्टेबल टॉकिंग अबाउट इट ऑन द टीवी बिकॉज इट्स नॉट माई इंटेंशन। आई शुड यूज योर मीडिया टू एड्रेस नॉट योर ऑडियंस बट माई ऑडियंस, विच इज अनफेयर। In a nutshell, it is a issue with my son, and I don't think it would be fair to talk about it on TV. He's doing what he feels is right. I am doing what I think is right. But. Since you've said that the matter is in court, as we were having a discussion also, don't you also think that it's right to fight for what you feel right, whatever age, whatever be the circumstance? I do feel I'm right. I do feel I have a right to the property I'm fighting for. We have a legal agreement for it. He's backing out of it. He wants to dishonor it. I have gifted the company to him, maybe very stupidly. I gifted everything of I earned in my life to him on a stupid 8th of February 2015. And since then, he's no longer the guy I used to think he is. Theek hai, everybody has to live their own destiny. जो हम पढ़ रहे हैं कि जो मेरी मिस्टर सिंघानिया, मिस्टर गौतम सिंघानिया के लॉयर से भी जो हमारी बात हुई, उनके हिसाब से ओल्ड लॉ के हिसाब से अग्रीमेंट साइन हुआ था। टाइम बदल गया है, एरा बदल गया है, लॉज बदल गए हैं, तो अब जब शेयर होल्डर्स का जो से है वही कंपनी का से है। पहली बात तो मेरा ये मानना है कि दिस इशू was not legally required to go before the shareholders. Number two, their rejecting it is not the end of the story. Because now you're pushing me to go into legalities. I don't think it would be fair. But I, in spite of all that has happened, I do believe that I have a strong case in court. Maybe it will go to arbitration as required by law, and one has to wait and see what will happen. But kya sirf ghar ka hi ek issue hai, duplex apartment ka, JK house mein, or are you also fighting for the perks that has been withdrawn? No, I'm not fighting for any perks. He's entitled to. He owns the company now. He can do what he likes. And one last comment of yours, jo bhi headlines keh rahi hain ki, you know, I call it silly headline, I call it misquoted headline, but jo bhi headlines keh rahi hain hand to mouth, what would be your comment and reaction on that, a hand to mouth situation? I think that's absolutely ridiculous. I was never hand to mouth, and I never will be, God willing. And Gautam Hari can't make me hand to mouth. He can do what the hell he likes. But does it pains that, you know, fighting with your own son? I don't want to get into that argument.
Okay, I really wish that whoever is right should fight for the right cause and should win. Thank you so much for talking Thank to you. Us. Thank you so much. विजयपत सिंघानिया को भी आपने एक्सक्लूसिव बातचीत में सुना जी बिजनेस पर. मेरे सहयोगी एकता सूरी से उन्होंने बात की, वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद भी. 78 साल के विजयपत सिंघानिया हो गए हैं, रिटायर्ड रेमंड टाइकून है, वन ऑफ द रिचेस्ट मैन एक बार कहे जाते थे, नाउ लेफ्ट पेनीलेस. आपसे उन्होंने काफी एक्सक्लूसिव बातचीत की एकता, इनफैक्ट ये कह सकते हैं कि काफी इमोशनल भी वो थे. कई चीजें, कई बातें वो शायद कैमरा पर नहीं कहना चाहते थे. ऑफ रिकॉर्ड कुछ ऐसी बातें, कुछ उन्होंने ऐसे इमोशंस आपसे शेयर किए हों इस पूरे मामले पर, बेटे और पिता के बीच जो विवाद शुरू हुआ है, जो हम एक्चुअली देखते हैं बड़े बड़े घरानों में जो विवाद होता है प्रॉपर्टी को लेकर, क्या कहा उन्होंने? जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि इस उम्र में अगर आपको अपने बेटे से घर के लिए लड़ना पड़े तो ना सिर्फ विजयपत सिंघानिया, किसी भी फादर के लिए एक बहुत ही इमोशनल टर्मोइल होगा. यहाँ पर उनके लिए ये इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि उन्होंने अपने बड़े बेटे से एक तरह से को नाखुश करके छोटे बेटे को सारा कारोबार सौंपा था, और इसी उम्मीद के साथ कि कम से कम ये जो एक प्रॉमिस हुआ था 1956 में कि ड्यूप्ले अपार्टमेंट मिलेगा जेके हाउस की रीडेवलपमेंट के बाद, तो अब क्योंकि जाहिर सी बात है कि जो प्रॉपर्टी रेट उस समय चल रहा था और जो प्रॉपर्टी रेट आज चल रहा है उस एरिया में, बॉम्बे के साउथ मुंबई जो कि एक बहुत ही पॉश इलाका है, तो जाहिर सी बात है कि उस एरिया में आज जमीन आसमान का पर स्क्वायर फिट का प्राइस में डिफरेंस है. तो इस वजह से जो इनको ये बैटल लड़नी पड़ी है, और आज इस समय वो जिस घर में रह रहे हैं उसी का करीबन हर महीने का किराया 7 लाख रुपए के आसपास है. और जब हमने उनसे ये भी जानना चाहा कि जो अखबार की सुर्खियां कह रही हैं कि यू नो हैंड टू माउथ सिचुएशन हो गई है, ड्राइवर वापस ले लिया गया है, बड़ी बड़ी गाड़ियां वापस ले ली गई है, मैनेजर वापस ले लिया गया है, तो इन सब पे उनका रिएक्शन ये था कि जाहिर सी बात है बहुत दुख की एक घड़ी है कि उनको इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए लड़ना पड़ रहा है. बट साथ ही साथ एक बहुत कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने मुझे ये भी जवाब दिया कि कोई कुछ भी कर ले, जब इतना बड़ा बिजनेस एम्पायर मैंने खड़ा किया है तो मैंने अपने बुढ़ापे के लिए भी कैलकुलेशन करके रखी थी. हैंड टू माउथ वाली जो सिचुएशन है वो ना मुझे कभी फेस करनी पड़ेगी, चाहे मेरा बेटा कुछ भी कर ले. तो ये सब जितनी भी उनसे हम बातचीत कर रहे थे, बहुत सी बातें वो ऑन कैमरा जैसा आपने बोला नहीं कर पाएंगे क्योंकि मामला अभी कोर्ट में है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें कि ड्राइवर चला गया है या फिर यू नो शाही गाड़ी, एक बड़ी लग्जरी गाड़ी वापस ले ली गई है, आप एक बड़ी फैमिली में रेमंड जैसा बिजनेस एम्पायर है जहां पर ये छोटी छोटी बातें एक्सपेक्ट नहीं करते. जी एब्सोल्युटली. इनफैक्ट जो ये पूरे जायदाद का विवाद है, प्रॉपर्टी का विवाद है, अब कोर्ट भी जा पहुंचा है एकता. अब उम्र के इस पड़ाव पर ये जो लड़ाई अब विजयपत सिंघानिया अपने बेटे के खिलाफ लड़ रहे हैं, गौतम सिंघानिया के खिलाफ, इनफैक्ट उन्होंने कोर्ट करके भी कहा कि 8 फरवरी का वो अनफॉर्चुनेट डे जब उन्होंने एक्चुअली अपने बेटे के नाम ये प्रॉपर्टी की थी, वो शायद अभी भी उस दिन को भूलना चाहते हैं या वो शायद वो ऐसा कभी करते ही नहीं. अब इस लड़ाई में विजयपत सिंघानिया के साथ कौन कौन खड़ा है, कौन वो लोग हैं जो उनका साथ दे रहे हैं? जी यहाँ पर जब ये मामला साइन हुआ था, ये रीडेवलपमेंट के बाद घर का जब मैटर था, तो इसके साथ साथ 3 और फैमिली मेंबर्स हैं जो इस समय ये केस लड़ रहे हैं क्योंकि उनको भी यही ड्यूप्ले अपार्टमेंट्स प्रॉमिस किए गए थे. अगर हम बात करें कि कौन इनके साथ है, तो जाहिर सी बात है कि जब ये बिजनेस सौंपा गया था गौतम हरी सिंघानिया को, तो बड़े बेटे से जैसे उन्होंने बताया कि एक नाखुश करके ये बिजनेस सौंपा गया था, तो इस वजह से जब एक फाइटर स्पिरिट के साथ मिस्टर सिंघानिया हमें ये केस लड़ते हुए दिखाई दिए, और उनका यही मानना है कि जब मैंने अपने, ये उनके वर्ड्स हैं कि जब मैंने अपने बिजनेस करियर में रिटायर होने से पहले जब मैंने किसी के साथ कुछ गलत नहीं किया, देन आई डोंट थिंक सो दैट आई डिजर्व दिस. और मेरे हिसाब से बात ये नहीं है कि आप 10 रुपए के लिए लड़ रहे हैं या 10 करोड़ के लिए लड़ रहे हैं. बात यह है कि जो आपका हक है, जो आपका राइट है, उसके लिए आपको तब तक लड़ते रहना चाहिए. एंड यू शुड नेवर give up, and if you see the man, like he's just not willing to give up because he feels that he's fighting for the right cause. और 78 साल के एक बिजनेस टाइकून रेमंड मैन जिन्हें कहा जाता था, फिलहाल वो पेनीलेस हैं. जिंदगी में जो कुछ कमाया बेटे के नाम कर दिया, शायद उस पर पछता रहे हैं और एक लीगल बैटल अब लड़ रहे हैं अपने ही बेटे के साथ. बहुत शुक्रिया एकता हमसे बातचीत करने के लिए और एक्सक्लूसिव बातचीत विजयपत सिंघानिया की दर्शकों तक पहुंचाने के लिए. वैसे विजयपत सिंघानिया का दर्द यूं ही नहीं छलका. दरअसल ये सारा विवाद खड़ा हुआ है मुंबई की मालाबार हिल्स में बनी एक इमारत को लेकर, और इस इमारत का नाम है जेके
हाउस जिसमें फ्लैट के कब्जे को लेकर पिता पुत्र के बीच कानूनी जंग चल रही है। विजयपत सिंघानिया का आरोप है कि उनका बेटा गौतम सिंघानिया उन्हें प्रताड़ित कर रहा है और जेके हाउस में फ्लैट नहीं लेने दे रहा। सिंघानिया परिवार में जायदाद को लेकर झगड़े होना कोई नई बात नहीं है। ताजा टकराव में आमने सामने हैं पिता विजयपत सिंघानिया और बेटा गौतम सिंघानिया, जो कि रेमंड लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। विजयपत सिंघानिया ने बॉम्बे हाईकोर्ट में एक अर्जी दी है जिसमें कहा गया है कि रेमंड लिमिटेड को बार बार रिमाइंडर भेजने के बाद भी मालाबार हिल्स में बने 36 मंजिला जेके हाउस में ड्यूप्ले फ्लैट का पोजेशन नहीं दिया जा रहा। अर्जी में आरोप लगाया गया है कि कंपनी के बॉस गौतम सिंघानिया ऐसे बर्ताव कर रहे हैं जैसे रेमंड लिमिटेड उनकी निजी जागीर हो। विजयपत के वकील का कहना है कि विजयपत सिंघानिया की वित्तीय हालत बेहद खराब है। रेमंड ने विजयपत को मिल रही सभी सुविधाओं को छीन लिया है, उनसे कार और ड्राइवर तक वापस ले लिए गए हैं। 1960 में जब जेके हाउस का अनावरण किया गया था तो ये 14 मंजिला इमारत थी। बाद में इसके 4 ड्यूप्लेक्स रेमंड की सब्सिडरी पश्मीना होल्डिंग्स को सौंप दिए गए थे। 2007 में कंपनी ने फैसला लिया कि जेके हाउस को रीडेवलप किया जाएगा। डील के मुताबिक विजयपत और गौतम, विजयपत के भाई अजयपत सिंघानिया की विधवा वीणा देवी और उनके दोनों बेटे अनंत और अक्षयपत को एक एक ड्यूप्लेक्स मिलने हैं। इन ड्यूप्लेक्स का साइज है 5,185 वर्ग फुट और कीमत है 9,000 रुपए प्रति वर्ग फुट। फ्लैट्स पर दावा ठोकते हुए वीणा देवी और उनके बेटे अनंत पहले ही बॉम्बे हाईकोर्ट में जॉइंट पिटीशन डाल चुके हैं, जबकि अक्षयपत ने अलग से अर्जी डाल रखी है। विजयपत ने कोर्ट में कहा है कि रेमंड के दो कर्मचारियों जितेंद्र अग्रवाल और आर के गनेरीवाला अचानक से गायब हो गए। ये दोनों कर्मचारी ही उनकी प्रॉपर्टी, बैंक खातों और निजी फाइल्स की देखरेख करते हैं। विजयपत का कहना है कि अब उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है क्योंकि ये दोनों पिछले कुछ महीनों से ना तो अब फोन उठा रहे हैं ना ही मैसेजेस का जवाब दे रहे हैं। विजयपत ने आरोप लगाया है कि ये सब गौतम सिंघानिया के कहने पर किया जा रहा है ताकि उन्हें परेशान किया जा सके। विजयपत का कहना है कि उन्होंने अपने भतीजे अनंत से इस बारे में बात की तो उसने उन याचिकाओं की कॉपियां उन्हें मुहैया कराई जो उनकी माँ वीणा देवी और अनंत ने दाखिल की थी। कॉपियों के आधार पर ही उनको कई डॉक्यूमेंट्स हासिल हुए हैं। विजयपत ने आरोप लगाया कि जेके हाउस में रीडेवलपमेंट के बाद गौतम सिंघानिया ने एग्रीमेंट से कहीं ज्यादा क्षेत्र पर कब्जा जमा लिया है, जो कि ट्राई पार्टी अग्रीमेंट का साफ उल्लंघन है क्योंकि अग्रीमेंट में साफ लिखा गया है कि किसी को भी प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट यानी ज्यादा तरजीह नहीं दी जा सकती। कंपनी रेमंड लिमिटेड ने भी ड्यूप्ले के पोजीशन के लिए पेमेंट ऑफर की याचिकाओं का कोई जवाब अब तक नहीं दिया है। इस पूरे मामले में रेमंड के वकीलों ने भी अपनी दलील दी है। रेमंड के वकीलों का कहना है कि इस केस की याचिका में गौतम सिंघानिया को पार्टी नहीं बनाया गया है, इसीलिए ये मामला सिर्फ दो कंपनियों पश्मीना होल्डिंग्स और रेमंड लिमिटेड के बीच का है। विजयपत सिंघानिया के वकीलों की ओर से रेंट के लिए 7 लाख रुपए प्रति महीना मांगने पर भी गौतम सिंघानिया के वकीलों ने आपत्ति जताई है। गौतम के वकीलों का कहना है कि कंपनी की जून में हुई सालाना बैठक में शेयर होल्डर्स ने विजयपत सिंघानिया को रेंट और ड्यूप्ले देने के खिलाफ वोट दिया था। एकता सूरी, जी मीडिया, मुंबई। चलिए आज की दूसरी बड़ी खबर का ब्रुक कर लेते हैं। शेल कंपनियों पर सेबी के बैन के खिलाफ जय कुमार इंफ्रा और प्रकाश इंडस्ट्रीज सिक्योरिटीज एपलेट ट्रिब्यूनल यानी सैट पहुंच गई है। आज हुई सुनवाई में कंपनी ने सेबी की कार्रवाई को गलत और अन्यायपूर्ण बताया है और ट्रेडिंग पर लगे बैन को तुरंत हटाने की मांग की है। प्रकाश इंडस्ट्रीज का यह कहना है कि ना तो कॉरपोरेट अफेयर्स मंत्रालय और ना ही सेबी ने कंपनी की जांच की सुनवाई की और जांच की और सुनवाई के दौरान सैट ने सेबी से पूछा कि इन कंपनियों पर बैन किस नियम के तहत लगाया गया है। सैट ने कहा कि सेबी को सभी कंपनियों की याचिका सुननी चाहिए थी, फिर फैसला लेना चाहिए था। और सेबी ने यह भी कहा कि 331 कंपनियों की लिस्ट उसने तैयार नहीं की है, यह लिस्ट मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर से मिली है। आपको बताएं मामले पर कल भी सुनवाई जारी रहेगी।
शेल कंपनियों की ट्रेडिंग पर रोक के आदेश के बाद अब से भी इन कंपनियों को अपनी सफाई पेश करने का एक मौका दे सकती है। सूत्रों के हवाले से खबर है सेबी इसके लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर सकती है और कंपनियों से अपनी सफाई में सबूत देने को भी कहा जा सकता है। सरकार को उम्मीद है कि हफ्ते भर के अंदर करीब एक दर्जन कंपनियों में एक बार फिर से ट्रेडिंग शुरू हो सकती है और इनमें से कुछ कंपनियों के खिलाफ नोटबंदी के दौरान शिकायतें मिली थी। इनमें से कुछ के खिलाफ आयकर नियमों की अनदेखी भी की शिकायतें भी थी। ये भी बताएं कि प्राइम डेटाबेस के एमडी पृथ्वी हल्दिया के मुताबिक जिन कंपनियों के नाम शेल कंपनियों की लिस्ट में डाले गए हैं उनमें 4 से 5 को लेकर सवाल उठ रहे हैं और लेकिन 4 से 5 कंपनियों को लेकर सेबी के पास खास जानकारी होगी और हो सकता है कि 4-5 कंपनियां शेल नहीं हो लेकिन उनसे नुकसान ज्यादा हो। जहां तक 4-5 नाम जो लिए जा रहे हैं अखबारों में भी आ रहा है कि ऐसी कंपनीज हैं जो शेल कंपनीज नहीं है, हो सकता है इसके पीछे कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन है सेबी और एमसीए के पास जो उनको ये अलर्ट कर रही है कि ये कंपनीज शेल नहीं है इन द रियल ट्रू सेंस ऑफ द वर्ड, पर ये कंपनीज वैसी हैं जिनसे मार्केट को नुकसान हो सकता है। और अगर वो कंपनीज वाकई में अगर कोई गलती से इस लिस्ट में इंक्लूड हो गई हैं तो आई एम श्योर दे विल गो टू सेट और गो टू सेबी एंड प्रूव कि उनको उनके अगेंस्ट कुछ नहीं है और उनको वापस से रीस्टेट किया जाए। तो ये प्रोसेस तो खुला है ही और पर 2-4-5 कंपनीज के चक्कर में अगर 350-350 कंपनीज या 350 कंपनीज जो कि वाकई में बिजनेस में नहीं है या फ्रॉड में है या कोई और नॉन कंप्लायंस में है अगर उनको मार्केट से हटा दिया गया तो एक अच्छी बात है। बेनामी प्रॉपर्टी को बेनकाब करने के लिए सरकार ने एक्शन तेज कर दिया है और इसी महीने के आखिर तक सरकार को कंक्लूसिव लैंड टाइटलिंग पर रिपोर्ट सौंपी जा सकती है। लैंड टाइटलिंग के लिए बनी टास्क फोर्स की दूसरी बैठक इसी महीने होगी और सूत्रों की माने तो कुछ राज्यों ने लैंड टाइटलिंग करने में तकनीकी दिक्कतों का हवाला भी दिया है। टास्क फोर्स इसके लिए मॉडल लॉ बनाने की सिफारिश भी कर सकती है। टास्क फोर्स तकनीकी पहलुओं के अलावा राज्यों से डिजिटाइजेशन से जुड़ी जानकारियां भी जुटा रही है। सबसे पहले जी बिजनेस ने ही कंक्लूसिव लैंड टाइटलिंग पर सरकार की मेगा योजना की खबर दिखाई थी जिसके तहत हर तरह की प्रॉपर्टी और लैंड की कंक्लूसिव टाइटलिंग होगी और उसे आधार से जोड़ा जाएगा। शुरुआत में इसे केंद्र शासित प्रदेशों के लिए जरूरी बनाया जाएगा। शेयर मार्केट का हाल आपको बताएं, शेल कंपनियों पर सेबी की सख्ती से बाजार में आज भी चौतरफा बिकवाली रही। इंट्राडे में निफ्टी ने 9009 के अहम स्तर को भी तोड़ दिया था। दिग्गजों के साथ साथ मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में जोरदार बिकवाली रही। कारोबार खत्म होने पर सेंसेक्स 216 अंक गिरकर 31,797 स्तर पर बंद हुआ। निफ्टी में भी 70 अंकों की गिरावट रही। हेल्थकेयर, ऑटो, कैपिटल गुड्स, एफएमसीजी और बैंकिंग शेयरों में सबसे ज्यादा गिरावट थी। आज के कारोबार में बीएसई के सभी सेक्टोरल इंडेक्स लाल निशान में बंद हुए। आरकॉम और एसएल के मर्जर को लेकर कल एनसीएलटी में सुनवाई हो सकती है। टेलीकॉम डिपार्टमेंट और इक्विपमेंट वेंडर एरिक्सन ने मर्जर पर एतराज जताया है। एरिक्सन की दलील है कि आरकॉम ने उसके बकाए का भुगतान नहीं किया, जबकि टेलीकॉम डिपार्टमेंट का कहना है कि मर्जर पर पहले सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी ली जाए। टीटीएल इंफ्रा की सब्सिडरी चेन्नई इंफ्रा ने भी मर्जर का विरोध किया है। चेन्नई इंफ्रा ने पहले एयरसेल के 17,500 टावर का सौदा किया था। हालांकि चाइना डेवलपमेंट बैंक, स्टैंड चार्ट और एचएसबीसी को मर्जर से कोई एतराज नहीं है। नीति आयोग ने 2022 तक किसानों की कमाई दोगुनी करने और नई नौकरियां पैदा करने के लिए एक एक्शन प्लान तैयार किया है जिसे 31 अगस्त से पहले सरकार को सौंपा जा सकता है। तक किसानों की कमाई दोगुनी करने के पीएम मोदी के लक्ष्य को पूरा करने का एजेंडा नीति आयोग ने तैयार कर लिया है। नीति आयोग का शॉर्ट टर्म एक्शन एजेंडा 31 अगस्त से पहले सरकार को सौंप दिया जाएगा। एक्शन प्लान की ड्राफ्ट रिपोर्ट में 2022 तक किसानों की इनकम दोगुनी करने के लिए रोड मैप दिया गया है। इसके लिए मार्केटिंग रिफॉर्म और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में बड़े सुधार की सिफारिश की गई है। ड्राफ्ट रिपोर्ट में कहा गया है कि रिटेल मार्केट में सामानों की कीमतें महंगी होने के बावजूद किसानों को इसका फायदा नहीं मिलता।
दूसरी ओर एमएसपी का दायरा बेहद सीमित है और छोटे किसानों की पहुंच से दूर है, लिहाजा किसानों के लिए प्राइवेट मार्केट क्रिएट करने होंगे, सिंगल लाइसेंस देना होगा। इसके अलावा मॉडल लैंड लीज पॉलिसी के जरिए बटाई करने वाले किसानों को भी सरकारी फायदे देने की सिफारिश की गई है। नीति आयोग के वाइस चेयरमैन के मुताबिक 3 साल का एक्शन प्लान एग्रीकल्चर सेक्टर को एक नए रास्ते पर ले जाएगा जहां से टारगेट को हासिल किया जा सकता है। अभी हम पिछले 3 साल का अगर लेखा जोखा लें तो हम ऑन एवरेज औसतन 7.5% हर साल ग्रो कर रहे हैं। नीति आयोग ने नई नौकरियां तैयार करने पर भी एक्शन प्लान तैयार किया है। नीति आयोग ने एक्शन प्लान में टैक्स इंसेंटिव जोन क्रिएट करने की सिफारिश की है जिसमें कंपनियों को जॉब पैदा करने के रेशियो के आधार पर टैक्स हॉलिडे देने की सिफारिश की गई है। ये भी सिफारिश की गई है कि प्रोजेक्ट के आधार पर नहीं बल्कि फिक्स टर्म के आधार पर वर्कफोर्स क्रिएट किया जाए ताकि कुशल लेबर की कमी ना हो। एग्रीकल्चर मार्केटिंग रिफॉर्म्स एक टॉप मोस्ट एजेंडा में है, उसमें कि एपीएमसी एक्ट कैसे स्टेट गवर्नमेंट के साथ इंटरेक्ट करके उसको परसुएट करके उस पर नया लॉ लाया जाए या अमेंडमेंट्स लाया जाए। उम्मीद की जा रही है कि 15 साल के विजन डॉक्यूमेंट से पहले 3 साल का ये एक्शन प्लान सेक्टोरल रिफॉर्म्स के अलावा बदलते दौर में देश की अर्थव्यवस्था की मजबूत बुनियाद रखेगी। आलोक प्रियदर्शी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया। एयरपोर्ट सिक्योरिटी पर जी बिजनेस की खबर का बड़ा असर हुआ है। एविएशन मिनिस्ट्री ने एयरपोर्ट सिक्योरिटी खर्च के लिए कंसोलिडेटेड फंड बनाने का प्रस्ताव रखा है और इसे लेकर एविएशन मंत्रालय की गृह मंत्रालय और वित्त मंत्रालय से बातचीत भी हो रही है। प्रस्ताव के मुताबिक देश के सभी एयरपोर्ट के सिक्योरिटी फंड को कंसोलिडेटेड फंड में शामिल करने का प्रस्ताव है और फिर डिमांड के मुताबिक इसे सिक्योरिटी एजेंसीज को डिसबर्स किया जाएगा। एनटीपीसी पावर डिस्ट्रीब्यूशन में उतरने की तैयारी कर रही है और सूत्रों के मुताबिक कंपनी ने इसके लिए कोशिशें भी तेज कर दी हैं। सूत्रों का यह कहना है कि कंपनी जॉइंट वेंचर के जरिए डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में उतर सकती है। सूत्रों का यह भी कहना है कि कंपनी ऐसे किसी भी जेवी में बड़ी हिस्सेदारी रखना चाहती है। साथ ही सूत्रों के मुताबिक इसके लिए कंपनी की कई राज्यों से बातचीत भी चल रही है। साथ ही यह भी कहना है कि एनटीपीसी की बातचीत झारखंड के साथ चल रही है।